तो मौसम खराब होते ही किसानों की चिंता बढ़ने लग जाती है। राम राम सारे भाई ने, मैं जैसे सी चौधरी बेड़कला, मेरे भी बाड़े के अंदर चारा पड़ा था, वो भी एकदम खुला। और जैसे ही बारिश होने लगी मैं तुरंत बड़े बड़े पाल लेकर बाड़े के अंदर पहुंच गया और पूरे चारे को ढकना शुरू कर दिया। एक के बाद एक मैंने ऐसे ब्लॉक रखकर ऊपर कवर किया ताकि हवा की वजह से ये तिरपाल उड़े नहीं और अपनी जगह पर स्थिर रहे। तो मैंने दोस्तों 3 डेरियों को ढक दिया है। 2 तो इस जगह पर है जिसको पूरा मैंने डबल लेयर से कवर कर रखा है। डेरी इस तरफ लगा रही है जिस पर तिरपाल उड़ाने की जरूरत नहीं है। और इधर साइड के अंदर मेरे पूरा चारा पूरे पड़े, तो इसको मैंने ढक दिया क्योंकि ताकि पानी नीचे न उतरे, तो इसको भी कवर कर दिया। तो ये देखिए आप, कितना मौसम खराब हो रखा भाई साहब। अभी भी बहुत सारे किसानों की फसलें खेतों के अंदर पड़ी है, उनका चारा पड़ा है और वो इस बारिश की वजह से खराब होने की कगार।